बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, मैं हूं सरदार अंसर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सरदार फैंसी पोल्ट्री। और हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकॉन को क्लिक कर दीजिएगा ताकि नई वीडियोज़ आप तक पहुंचती रहें। तो मैं अपने दोस्तों के लिए आज बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी ब्रीडर लेकर आया हूं और इसी तरह अपने दोस्तों के शौक़ में इजाफ़ा करता रहता हूं और क्वालिटी बर्ड्स लेके आता रहता हूं। तो जो है बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी में जो है वो वाइट सिल्की अमेरिकन जो है वो अवेलेबल हैं हमारे पास। ब्लैक कॉम्ब और जो है वो डबल कॉम्ब है, ब्लू ईयर है और हेड के ऊपर फ्लावर बना हुआ है। फेवरस में है, लार्ज में, बहुत ही आला क्वालिटी में ब्रीडर्स जो है वो अवेलेबल हैं। और इनमें जो है वो 15 फीमेल्स हैं और 4 मेल हैं। सब के सब ब्रीडर माशाल्लाह आउटस्टैंडिंग क्वालिटी में है। और आप इस वीडियो में शायद देख रहे होंगे कि बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी में ये ब्रीडर हैं माशाल्लाह से। इस तरह की क्वालिटी आपको मार्केट में देखने के लिए कम ही मिलेगी। जैसी सरदार भाई अपने दोस्तों के लिए लेके आता रहता है और अपने दोस्तों के शौक़ में इजाफ़ा करता रहता है। तो आज जो ये 15 फीमेल हैं और 4 मेल हैं, ब्रीडर हैं, फॉर सेल हैं, एगलिंग कर रहे हैं माशाल्लाह सब के सब ब्रीडर। तो किसी भी भाई को ये क्वालिटी चाहिए वो हमसे रब्ता कर सकते हैं। आज ये फ्रेश वीडियो बनाई जा रही है, जो है वो 4 मार्च है 2026 जो है फ्रेश वीडियो अपने दोस्तों के लिए बनाई जा रही है ब्रीडर्स की। वाइट सिल्की अमेरिकन, किसी भी भाई को ये क्वालिटी चाहिए वो हमसे रब्ता कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को हमारी वीडियो और बर्ड्स पसंद आए होंगे। आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करेंगे, जुड़े रहिए ऐसी खूबसूरत ब्रीडों के बुलेट्स, ब्रीडर्स, एग्स हासिल करने के लिए सरदार फैंसी पोल्ट्री के साथ। रब्ता टूटा तो साथ छूटा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह हाफ़िज़।